अगला प्रश्न है, मेरा बेटा 2 साल का है, उसे खांसी जुकाम बहुत हो जाता है, इलाज बताओ। इसके मिलता जुलता प्रश्न है, आप इन प्रश्नों को सबको सेट कर दो खुराना जी। 1.5 साल का बच्चा है, उसको कॉन्स्टिपेशन कब्ज है, और 5 साल के बच्चे को भूख नहीं लगती है। बच्चों को भूख इसलिए नहीं लगती क्योंकि बच्चों को भूख लगने से पहले खिला दिया जाता है। बच्चों को जब तक चिल्ला चिल्ला के बच्चे खाने के लिए ना मांगें तब तक खाने के लिए मत दो। आप उनको ज़्यादा खिला के ज़्यादा शक्तिशाली नहीं बना सकते। जिन बच्चों को कब्ज है, जिस बच्चे को भूख नहीं लगती है, जिस बच्चे को खांसी है, उन तीनों बच्चों का सबसे पहला काम बच्चों का दूध बंद करो। सबसे पहला काम। आपको अनेकों ऐसे बच्चे दिखा दूंगा, बच्चों की माताओं को मिला दूंगा जिन्होंने दूध बंद कर दिया और बच्चे ठीक हो गए और कुछ नहीं किया। सबसे पहला काम, आप बच्चों का दूध बंद करो। दूसरा काम, बच्चों के पेट के ऊपर पट्टी लगाओ, कब्ज ठीक होगा। तीसरा काम, बच्चे को भी हम ये अनीमा दे सकते हैं अगर कब्ज हो तो। पानी 50 ग्राम डलेगा। ये कैथेटर केमिस्ट से मिल जाती है, ये 12 नंबर की है, बच्चे के लिए 8 नंबर की होगी, छोटी होगी, पतली होगी। 50 ग्राम पानी बच्चे को गुदा द्वार के द्वारा अंदर डाल दीजिए, कब्ज टूट जाएगा। आगे के लिए पेट के ऊपर पट्टी लगाते रहो। दूध और अनाज बंद कर दो जब तक कब्ज और खांसी जुकाम ठीक नहीं होता। नारियल पानी पिला सकते हैं, सब्जियों का उबला हुआ पानी पिला सकते हैं, फलों के रस दे सकते हैं और फल खाने के लिए दे सकते हैं। क्लियर हो गया? इसके ऊपर कुछ और तो नहीं पूछना चाहते बच्चे के बारे में? मेरा ब्लड कम रहता है 6-7 ग्राम, बाल बहुत झड़ते हैं, इसका उपचार बताओ। उम्र 22 साल। यहाँ जो भी प्रश्न पढ़े जाते हैं वो आप सभी के फायदे के लिए पढ़े जाते हैं। कोई ऐसा प्रश्न जो एक व्यक्ति को ही लाभ देगा उसकी हम यहाँ बात ही नहीं करते, उसको छोड़ देते हैं। उसको बाद में वो व्यक्ति हमें पर्सनली मिल सकता है।